चल पिंटू एक साथ खेलते हैं। नहीं, मैं तेरे साथ नहीं खेलूंगा, मैं तेरा जहाज तोड़ दूंगा, हम अकेला खेलेंगे। मेरा जहाज तोड़ दिया। चल बेटा, मैं तुम्हारे लिए एक सुंदर सा जहाज बना के देता हूँ, ठीक है, फिर खेलना। यार मुझे बहुत डर लग रहा है, मेरा बच्चा आमिर घर के लड़की के साथ खेल रहा है। मेरा बच्चा आमिर घर के लड़के के साथ खेलना गया तो मेरा बच्चे का जहाज तोड़ दिया। आज मैं गरीब हूँ, इसीलिए मेरे बच्चे को बड़ा सा खिलौना नहीं खरीद के दे सकता, मगर मैं क्या करूँ, गरीब हूँ तो क्या हुआ। मैं आज लकड़ी से अच्छा सा जहाज बना के दूंगा मेरे बच्चे को, फिर बहुत खुश हो जाएगा। यार बहुत मेहनत से वीडियो बनाता हूँ, आप लोग एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दो। आप लोग से बात करते करते फाइनली मेरा जहाज बनकर तैयार हो गया मेरे बच्चे के लिए। चलो चला कर देखते हैं कितना अच्छा लगता है।